हेलो गाइस, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि गर्मियों के मौसम में पंखा स्लो हो जाता है तो इसकी स्पीड कैसे बढ़ाएं। उसको पहले चेक कैसे करें कि प्रॉब्लम क्या है। आइए मैं पहले आपको सबसे पहले बता रहा हूँ। ये देखिए, ये फैन रेगुलेटर है। इसको आप चेक ऐसे चालू करें और हर एक पॉइंट एक बार कर देखें। क्या ये करने से भी रेगुलेटर मूवमेंट चेंज करने से भी अगर पंखा स्लो चल रहा है तो अब आपको सेकंड स्टेप में बताने जा रहा हूँ। वो है फैन के पंखे जो बिल्कुल ऐसे होने चाहिए। और उसको साफ सुफ करने में कहीं सीधा हो गया हो तो उसको उसके एंगल से करें। अब सेकंड स्टेप आपको जो बताने जा रहा हूँ, जो मेन इम्पोर्टेंस है वो है आपको सेकंड स्टेप है वो है उसका कैपेसिटर, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ऐसे इसका ऊपर की तरफ ले जाएं। ये देख रहे हैं, ये है फैन कैपेसिटर, जो उसको चेंज करना रहेगा। इसके लिए आप देखिएगा, ये 3 पॉइंट दिखाई दे रहे हैं फैन वायर खोलने के। में से आपको ये कैपेसिटर बाहर निकालना होगा और उसको कैसे चेक करते हैं इसमें फॉल्ट है या नहीं, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अब हमने कैपेसिटर को पंखे से बाहर निकाल लिया है। अब इसको चेक कैसे किया जाता है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आइए इस तरह चेक करेंगे। ये देखिए, यहाँ प्लग तरफ ले जाए, स्विच चालू करें और इसको अंदर ऐसे वायर ले जाए। पीछे रख आगा जा। और इसको ऐसे करके ऐसे चेक करें। देखिए, अभी आपको मैंने चेक करके बताया, अब दूसरा चेक कर रहा हूँ। उसमें से जो कम स्पार्क करता है वो ख़राब होता है और जो अच्छा स्पार्क करता है तो सही रहता है। तो ये वाला आपने देखा, उसमें स्पार्किंग अच्छा हो रहा है तो ये मतलब अच्छा है। और ये दूसरा है जो ख़राब हो चुका था, हमने निकाला है फैन में से, इसमें कम स्पार्क हो रहा है तो बस इसको चेंज कर देना है। तो बस ये चेंज करने से आपकी स्पीड बढ़ जाएगी। अब मैं आपको चेंज करने के बाद स्पीड बढ़ा के दिखाता हूँ, फैन चालू करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, फैन की स्पीड कितनी बढ़ गई है। तो बस ऐसे ही कैपेसिटर आप चेंज कीजिए और स्पीड बढ़ाइए। और दोस्तों एक बात और दूसरी आप मैं बताने जा रहा हूँ, अगर ये कैपेसिटर ख़राब रहेगा तो इसमें फैन उल्टा भी घूम सकता है। तो जिससे आपको पता चलेगा कि कैपेसिटर का ही फॉल्ट है और कोई फॉल्ट नहीं है। धन्यवाद। हेलो गाइस, अब मैं कैपेसिटर के बारे में और कुछ थोड़ी इन्फॉर्मेशन दूंगा। देखिए, ये क्रॉम्पटन कंपनी का कैपेसिटर है। ये 2.50 का है। इसको उसके हिसाब से जो आपके फैन में पहले लगा होता है उसी हिसाब से लगाना होता है। उससे ज़्यादा कैपेसिटर कभी मत लगाए। और हाँ, एक से ज़्यादा भी कभी मत, 2 भी मत लगाए। ये कैपेसिटर आपको बाज़ार में इलेक्ट्रिक स्टोर से 20 रुपये की कीमत से मिल जाएगा। और ये सिर्फ कैपेसिटर चेंज करने से आपके पंखे की स्पीड बढ़ जाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों, ये आप करके देखिए, तो आपको घर पे इलेक्ट्रिशियन बुलाने की भी ज़रूरत नहीं है।